चलो हम वहाँ बैठ के चॉकलेट खाते हैं। ठीक है चलो। यहाँ बैठ जाओ, यहाँ बैठ कर खाएंगे। उषा, जंगलों से भूत की आवाज आ रही है। भूत कैसा होता है? भूत के नाखून बड़े बड़े होते हैं और आँख बड़े बड़े होते हैं। चलो यहाँ से जल्दी भाग चलते हैं, नहीं तो अपने बड़े बड़े नाखून से मेरा बड़ा चॉकलेट खा जाएगा।